अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों ये एक हमारे पास ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन की मोटर है। सैमसंग कंपनी की ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है। ये उसकी दोस्तों मोटर है। ये देखें, ये हमने मोटर खोली हुई है। मोटर हमारी चल नहीं रही थी। बाकी हमारा सारा काम जो है वो पीसीबी किट वगैरह वर्किंग कर रही है। मोटर हमारी जो है वो वर्किंग नहीं कर रही थी, तो ये मोटर हमने अभी खोली है। तो इस मोटर को दोस्तों अभी हम चेक करेंगे, ये हमारी मोटर सही है या ख़राब है। तो इसको चेक करने के लिए दोस्तों इसके जो तीन जो इसके पॉइंट हैं मोटर के, वो पॉइंट हम चेक करेंगे यहाँ से। जो इसके पॉइंट दिए हुए हैं मोटर के ऊपर, तो इसके ऊपर जो स्पेसिफिकेशन दी हुई है मोटर की, तो उसको अगर हम मोटर नहीं लेके आनी तो उसके हिसाब से हमसे मोटर